कल जो हमने गेहूं धोए तो वो अभी तक सूखा नहीं था, इसलिए धूप निकलते ही आज मैंने उसे पसारा। इधर कुछ एलईडी लाइट खराब हो गया तो हमने कुछ लाइटों को ठीक करने के लिए प्रयास किया। एलईडी लाइट कुछ सालों पुराना है तो हमने इसे ठीक करने के लिए पूरा प्रयास से कोशिश किया, लेकिन अच्छा से ठीक हो गया। इस प्रकार से सभी लाइटों को ठीक किए। अभी लाइट ठीक हो जाता है तो भाई आज का खाना था चावल सब्जी और चोखा। हमने आराम से खाकर इधर आपा अरमूद के पेड़ से इतना सारा अरमूद तोड़ कर भैया काट के खिलाए थे। पहले शशि दीदी को भी नमक के साथ लपेट के खाए। तो भैया लाइक और सब्सक्राइब कर लेते। राधे।